अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारे पास आया है एक होंडा 125 रिस्टोर होने के लिए, जो कि मॉडल है 2014 और ये इसकी कंडीशन है पहले वाली। तो बिफ़ोर शॉट्स आप देख लें, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में आपको आफ्टर दिखाएंगे। और ये इसकी बॉडी की हालत है और ये ओवरऑल तैयार करना है, इंजन भी करना है, बॉडी भी सारी रिस्टोर करनी है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में संडे को।